Hello, class 10 AI students. Are you confused about what to study first? Are you confused within the chapters which is more important? अभी कौन सा चैप्टर पढ़ना है? तो बहुत सारा चैप्टर्स है, कौन सा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है नहीं है. So you are on the right video. So let's decode the AI syllabus of 2025-26. So as you can see on the board, your AI syllabus is divided into two parts, part A and part B. So before that, I hope you know your theory exam will be on like 50 marks. आपका theory होने वाला है 50 में and practical 50 में internal exam. Okay. So theory 50 में आएगा. So there are two parts, part A and part B. Part A is called employability skills and part B is called subject specific skills. Okay. So आपको पार्ट ए में 5 यूनिट्स मिल जाएंगे. ओके, सो वहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल्स, देन सेल्फ मैनेजमेंट स्किल्स, ग्रीन स्किल्स, एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स. ओके, सो ये सारा आपको पार्ट ए में मिल जाएगा. तो इसमें कितना मार्क्स आएगा? ओनली 10 मार्क्स. सो पार्ट ए से आपको मिलेगा 10 मार्क्स. सो दैट मीन्स फ्रॉम ईच एंड एवरी चैप्टर यू विल गेट 2 marks. So no need to spend too much time in part A. Just you need to know the basics so you can answer the questions. Okay. Now let's come to the part B, which is more important, which carries 40 marks. Okay. So that means part A 10 marks and from part B 40. 10 plus 40 is 50. So in part B you can see 5 units are there. तो मैंने 5 यूनिट को लिखा है ऑन द बेसिस ऑफ देयर प्रायोरिटी. सो यूनिट 2 एडवांस कंसेप्ट ऑफ मॉडलिंग इन एआई, इट्स कैरी 11 मार्क्स. सो इस चैप्टर को हम लोग मिस नहीं कर सकते, बहुत सारा मार्क्स यहाँ पे कैरी हो रहा है, 11 मार्क्स. ओके, देन आते हैं यूनिट 3 इवैल्यूएटिंग मॉडल्स, 10 मार्क्स. तो इसे भी हम लोग मिस नहीं कर सकते क्योंकि बहुत सारा मार्क्स यहाँ पे कैरी हो रहा है. देन आते हैं एनएलपी, 8 मार्क्स. ओके, तो अभी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं अगर हम इन तीनों चैप्टर को मिला ले 11 प्लस 10 प्लस 8, सो टोटल इज 29. तो नाउ आई होप यू अंडरस्टूड इफ वी कवर दिस 3 चैप्टर्स, सो आउट ऑफ 40 माई 29 मार्क्स इज कवर्ड. ओके, नाउ आफ्टर दैट यूनिट 1 एआई प्रोजेक्ट साइकिल विच इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. इसमें आएगा आपका 7 मार्क्स एंड लास्ट में आते हैं कंप्यूटर विजन 4 मार्क्स. सो अभी तो आपको आइडिया मिल गया होगा कौन से चैप्टर में कौन सा कितना मार्क्स है. नाउ यू नीड टू प्लान. ओके, सो इफ यू हैव अ गुड प्लान देन आपका मार्क्स भी अच्छा हो सकता है. ओके, सो आपको एक प्लान बना के चलना होगा अच्छा मार्क्स लाने के लिए. सो फ्रॉम हियर you can understand the priority of the chapters. Okay, so यहाँ पे आपका बन जाता है टोटल 40 मार्क्स और यहाँ से 10 मार्क्स. so 40 plus 10 50. so I hope now you understood about the syllabus. अभी आपको पता चल गया होगा कौन से चैप्टर में कितना मार्क्स है. तो अभी आप आपका प्रायोरिटी सेट कर सकते हैं. ओके, सो फर्स्ट आप लोगों को पार्ट बी में ज्यादा इंपॉर्टेंस देना है. और कौन से चैप्टर्स में देना है? ये यूनिट 2 एडवांस कॉन्सेप्ट ऑफ एआई, इवैल्यूएटिंग मॉडल्स एंड एनएलपी. ये तो आपको कवर करना ही है. फिर आप इन दोनों को कवर कर लीजिए, बस आपका सिलेबस खत्म. बहुत ही इजी है मार्क्स लाना. नाउ लेट्स डिस्कस अबाउट द क्वेश्चन पेपर्स. तो आपका क्वेश्चन कैसा होने वाला है, फॉर्मेट कैसा होने वाला है क्वेश्चन का. So again in AI paper जहाँ पे 2 पोर्शन रहेगा. फर्स्ट रहेगा ऑब्जेक्टिव देन सब्जेक्टिव. तो AI is the subject where you will get most of the MCQs. okay, most of the objective type questions. So 24 मार्क्स आपको मिलने वाला है ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन जिसमें MCQs रहेगा,
देन फिल इन द ब्लैंक्स रहेगा, देन कुछ कुछ आपको ट्रू फॉल्स मिल सकता है, ओके। देन एसर्शन रीजनिंग भी आपका रहेगा इस 24 मार्क्स में। तो ज्यादा से ज्यादा ऑब्जेक्टिव रहेगा, तो यहाँ पे स्कोर करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है एमसीक्यू में, ओके। फिर आते हैं सब्जेक्टिव में। तो सब्जेक्टिव में आपका रहेगा 26 मार्क्स, so 24 + 26 is 50, ओके। नाउ सब्जेक्टिव में आपको कैसे टाइप का क्वेश्चन मिलेगा? फर्स्ट मिलेगा आपको 2 मार्क्स का क्वेश्चन, ओके। 2 मार्क्स का 3 क्वेश्चंस आपको आंसर करना है, ओके। यहाँ पे शायद 5 क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा, आउट ऑफ 5 आपको सिर्फ 3 क्वेश्चन का आंसर करना है, ओके। तो यहाँ पे बन गया आपका 6 मार्क्स। तो ये 6 मार्क्स कहाँ से आएगा? ये 6 मार्क्स आपको आएगा पार्ट ए, दैट मीन्स फ्रॉम एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स, ओके। तो एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से आपका यहाँ पे 6 मार्क्स आ गया। तो अभी हम लोग एक अंदाजा लगा सकते हैं कि यहाँ पे अगर 6 मार्क्स आ गया तो पार्ट ए से यहाँ पे आपको मिल जाएगा 4 मार्क्स। नाउ लेट्स कम टू द नेक्स्ट। फिर आपको आएगा फिर आपको आंसर करना पड़ेगा अगेन 2 मार्क्स का क्वेश्चन। कितना क्वेश्चन आएगा? 4 क्वेश्चन आएगा, ओके। ये पार्ट बी से ही आएगा, दैट इज सब्जेक्ट स्पेसिफिक स्किल्स, ओके। सो आपको 4 आंसर करना है। 2 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, आपको आंसर करना है 4। तो यहां से आपको मिल जाएगा 8 मार्क्स। फिर आते हैं लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, ओके, जहां पे आपको 3 क्वेश्चन का आंसर करना पड़ेगा और मार्क्स रहेगा 4। सो 4 × 3 is 12. So I hope you have done confusion matrix. Okay. So ये confusion matrix क्या है? ये एक सम है, मतलब एक मैथमेटिक्स टाइप का है, कुछ फॉर्मूलाज है, उससे आपको सॉल्व करना पड़ता है। तो यहाँ पे जो 4 × 3 है, यहाँ पे भी आपको ऑप्शन रहेगा, आउट ऑफ 5 आपको 3 आंसर करना है। तो यहाँ पे आपको एक ये कंफ्यूजन मैट्रिक्स मिल जाएगा। तो ये कंफ्यूजन मैट्रिक्स आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये मैथ्स है, तो इसमें आपको फुल मार्क्स आएगा, ओके। 4 मार्क्स का होगा, फुल मार्क्स आएगा। तो ये वाला कंफ्यूजन मैट्रिक्स जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। सो आई होप यू हैव अंडरस्टूड अबाउट द सिलेबस एंड द क्वेश्चन पेपर। तो एआई में मार्क्स लाना बहुत ही ईजी है। अगर आप एक प्लानिंग कर ले, गुड प्लान कर ले, तो बहुत ही आसान होगा आपके लिए मार्क्स लाना। सो सेट योर गोल, ओके, ऑन द बेसिस ऑफ द प्रायोरिटी यू कंप्लीट द चैप्टर्स, रिवाइज पार्ट ए। उसमें ज़्यादा मतलब टाइम नहीं देना है। पार्ट ए को जस्ट गो थ्रू कर लो ताकि कंसेप्ट समझ में आ जाए, ताकि आंसर कर सको, एमसीक्यू का आंसर कर सको, क्वेश्चन आए तो अपने खुद से लिख सको। ज़्यादा से ज़्यादा आपको इंपॉर्टेंस देना है पार्ट बी में, तभी आप गुड स्कोर ला सकते हो, ठीक है। ओके, चलो बाय बाय, गुड नाइट। एंड वाई आई एम सेइंग गुड नाइट, अभी आपका रात का बज रहा है 11। तो अभी मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो सारा दिन मुझे टाइम नहीं मिलता है, ट्यूशन भी रहता है स्कूल से आने के बाद। तो फॉर मी इट इज़ द गुड टाइम टू मेक द वीडियो। सो चलो चलते हैं। और वीडियो अगर अच्छा लगे, मतलब आपको कुछ सीखने को मिले, इन्फॉर्मेटिव लगे, सो प्लीज़ फॉलो माई चैनल, लाइक, कमेंट एंड शेयर। थैंक यू।